नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल माई हेल्थ टिप्स XYZ में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि सर्दी जुकाम खांसी को कैसे घरेलू उपाय के जरिए ठीक किया जा सकता है। जी हाँ, सर्दी जुकाम खांसी हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्या है। जी हाँ साथियों, खांसी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन या ठंड के कारण हो सकती है। लेकिन हमारे देश में हर परेशानी के लिए लोग डॉक्टरों के पास नहीं जाते हैं। हमारी ही किचन में कई ऐसे नुस्खे छुपे होते हैं जिनसे खांसी जुकाम जैसी छोटी मोटी बीमारियां गायब हो जाती है। जी हाँ, तो आइए हम आपको बताते हैं सर्दी जुकाम खांसी में रामबाण एक घरेलू नुस्खे। जी हाँ साथियों, आधा चम्मच शहद में एक चुटकी इलायची और कुछ नींबू के रस की बूंदे डालिए। जी हाँ, इस सिरप को दिन में 2 बार सेवन कीजिए। आपको सर्दी जुकाम खांसी से काफी राहत मिलेगी। जितना हो सके हल्का गुनगुना पानी पिए। जी हाँ, आपके गले में जमा कफ खुलेगा और आप सुधार महसूस करेंगे। बचपन में सर्दियों में नानी दादी घर के बच्चों को सर्दी के मौसम में रोज हल्दी वाला दूध पीने के लिए देती थी। जी हाँ दोस्तों, हल्दी वाला दूध जुकाम में काफ़ी फायदेमंद होता है क्योंकि हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो कीटाणुओं से हमारी रक्षा करते हैं। रात को सोने से पहले इसे पीने से तेजी से आराम पहुंचता है। जी हाँ दोस्तों, हल्का गुनगुना पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करने से सर्दी जुकाम खांसी के दौरान काफ़ी राहत मिलती है। जी हाँ दोस्तों, इससे गले को राहत मिलती है और खांसी से भी आराम मिलता है। यह भी काफ़ी पुराना नुस्खा है। जी हाँ साथियों, अदरक को छोटे टुकड़ों में काटे और उसमें नमक मिलाएं। जी हाँ दोस्तों, इसे खा ले। इसके रस से आपका गला खुल जाएगा और नमक से कीटाणु मर जाएंगे। जी हाँ साथियों, लहसुन को घी में भून ले। जी हाँ, और गरम गरम ही खा ले। यह स्वाद में खराब हो सकता है लेकिन साथियों स्वास्थ्य के लिए यह एकदम शानदार है। जी हाँ, ब्रेंडी तो पहले ही शरीर में गर्म करने के लिए जानी जाती है। जी हाँ, इसके साथ शहद मिक्स करके सर्द जुकाम पर काफ़ी असर होगा। जी हाँ साथियों, चाय, अपनी चाय में अदरक, तुलसी, काली मिर्च कर चाय का सेवन कीजिए। इन तीनों तत्वों के सेवन से सर्दी जुकाम खांसी में काफ़ी राहत मिलती है। जी हाँ साथियों, आंवला में प्रचुर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है जो खून के संचार को बेहतर करता है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी होते हैं जो आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता में इजाफा करेगा। जी हाँ साथियों, अदरक के रस में तुलसी मिलाएं। जी हाँ, और इसका सेवन करें। इसमें शहद भी मिलाया जा सकता है। जी हाँ साथियों, अगर आप खांसी के साथ बलगम भी है तो आधा चम्मच काली मिर्च को देसी घी के साथ मिलाकर खाएं, आराम मिलेगा। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि माई हेल्थ टिप्स XYZ की तरह दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।